So good morning once again, all the students. Last time you appeared in the first periodical test. I hope you might have, performed well. You, how was your test? Is it okay? Yes, sir. Anyway, so yes, sir. We have completed till now three chapters. First, introduction to microwave, then various applications and advantages, disadvantages of microwave we have studied in the very first chapter. And in the second chapter, we dealt with microwave sources, which we have studied some solid state semiconductor material based gun and impact dart, and their advantage application uses. Both are following the principle of negative resistance, and both are acting as oscillators. Then we have also gone through UHF tubes, microwave tubes like crystal tubes, okay, multi-cavity crystal tube as an oscillator as well as an amplifier, and oscillator as a single cavity. Traveling wave tube as an amplifier we have studied. And then magnetron we have studied as a powerful oscillator. So then the third chapter, which is a typical one, bit tedious, involved huge mathematical equations. Waveguide we have studied, rectangular waveguide, circular waveguide, their application, their difference. Then we have also come across elliptical and rigid waveguides. Then various modes. Then dominant modes, then we have developed the relationship between the different characteristics of the waveguides, like cutoff frequency, cutoff wavelength, then phase velocity, group velocity, fine. And we have also found different cutoff wavelength for different rectangular modes as well as circular modes, right? So this is what we have studied till now. Clear, na? Yes, sir. Also, I have given brief review again. Every time, whenever I am starting the lecture, either I am reviewing the previous lecture, immediate previous lecture, or I am reviewing the whole chapter, rather chapters. So today, this is another chapter we are going to start, that is microwave components. So what are the various microwave components which we can use in the microwave bench or microwave systems? Okay. Starting from introduction, what he says, any electrical system or network consists of many active and passive components. Koi bhi electrical system ya network de kol active de passive components to jude hunde hai, along with the length of transmission line, definitely. ਨਾਲ ਟਰਾਂਸਮਿਟ ਲਾਈਨ ਦੀ ਲੈਂਥ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਸਿਗਨਲ ਪ੍ਰੋਪੇਗੇਟ ਹੋਵੇ ਟੂ ਕਨੈਕਟ ਦੈਮ ਐਂਡ ਕੈਰੀ ਦੀ ਸਿਗਨਲ ਫਰੋਮ ਵਨ ਟਰਮੀਨਲ ਟੂ ਅਦਰ ਪਰਫੋਰਮੈਂਸ ਆਫ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਕਲ ਨੈਟਵਰਕ ਕੈਨ ਬੀ ਕਰੈਕਟਰਾਈਜ਼ਡ ਜਿਹੜੇ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਕਲ ਨੈਟਵਰਕ ਉਹਦੀ ਪਰਫੋਰਮੈਂਸ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰੈਕਟਰਾਈਜ਼ ਕਰਨਾ ਅਤੇ ਐਨਾਲਾਈਜ਼ ਕਰਨਾ ਬਾਈ ਦੀ ਫੋਲੋਇੰਗ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਕਲ ਪੈਰਾਮੀਟਰਸ ਐਟ ਲੋ ਫਰੀਕੁਐਂਸੀ ਅੰਡਰਲਾਈਨ ਕੀਤਾ ਜਾਣੀ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਕਲ ਨੈਟਵਰਕ ਦੀ ਪਰਫੋਰਮੈਂਸ ਨੂੰ ਕਰੈਕਟਰਾਈਜ਼ ਕਰਨਾ ਜਾਂ ਐਨਾਲਾਈਜ਼ ਕਰਨ ਲਈ ਅਸੀਂ ਆ ਥੱਲੇ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਕਲ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਜਿਹੜੇ ਆ ਲੋ ਫਰੀਕੁਐਂਸੀ 'ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਪਹਿਲਾ ਹੈਗਾ ਇੰਪੀਡੈਂਸ ਜ਼ੈਡ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਤੁਸੀਂ ਐਨ ਐਫ ਟੀ ਐਲ ਵਿੱਚ ਓਪਨ ਸਰਕਟ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਪੜ੍ਹੇ ਹੋਣਗੇ ਇੰਪੀਡੈਂਸ ਜ਼ੈਡ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਓਪਨ ਸਰਕਟ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਐਡਮਿਟੈਂਸ ਵਾਈ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸ਼ਾਰਟ ਸਰਕਟ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਫਿਰ ਟਰਾਂਸਮਿਸ਼ਨ ਜਾਂ ਏ ਬੀ ਸੀ ਡੀ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਟਰਾਂਸਮਿਸ਼ਨ ਲਾਈਨ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਟਰਾਂਜਿਸਟਰ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਸਮੈਸਟਰ ਦੇ ਸੈਕੰਡ ਸੈਮਸਟਰ ਬੇਸਿਕ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨ ਜਾਂ ਈ ਡੀ ਸੀ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਹਾਈਬ੍ਰਿਡ ਐਚ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਪੜ੍ਹੇ ਹੋਣਗੇ ਜਿਹੜੇ ਟਰਾਂਜਿਸਟਰ ਵਾਸਤੇ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹਦੀ ਐਨਾਲਿਸਿਸ ਵਾਸਤੇ ਬਟ ਦੀਜ਼ ਆਰ ਮੈਂਟ ਦੀਜ਼ ਪੈਰਾਮੀਟਰਸ ਆਰ ਮੈਂਟ ਫੋਰ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਕਲ ਸਰਕਟ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਐਟ ਲੋ ਫਰੀਕੁਐਂਸੀ ਔਰ ਮੇ ਬੀ ਮੀਡੀਅਮ ਫਰੀਕੁਐਂਸੀ ਔਰ ਕਹਿੰਦੇ ਦੀਜ਼ ਆਰ ਦੀ ਪੈਰਾਮੀਟਰਸ ਆਫ ਟੂ ਪੋਰਟ ਨੈਟਵਰਕਸ ਵਿਚ ਕੈਨ ਬੀ ਡਿਸਕ੍ਰਾਈਬਡ ਐਜ਼ ਪਰ ਨੈਟਵਰਕ ਥਿਊਰੀ ਔਰ ਸਰਕਟ ਥਿਊਰੀ ਓਕੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਪੈਰਾਮੀਟਰਸ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜਾਂ ਤਾਂ ਨੈਟਵਰਕ ਥਿਊਰੀ ਨਾਲ ਜਾਂ ਸਰਕਟ ਥਿਊਰੀ ਨਾਲ ਡਿਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਦੇ ਹਾਂ
फिर की कहता फॉर टू पोर्ट नेटवर्क इनपुट्स एंड आउटपुट्स आर वेल डिफाइंड वोल्टेजेस एंड करंट। ओके टू पोर्ट नेटवर्क वास्ते वोल्टेज दे करंट जिहड़ियां वेल डिफाइंड होंदियां पता होंदा सानू एंड दीज पैरामीटर्स कैन बी मेजर्ड अंडर शॉर्ट और ओपन सर्किट कंडीशन गुड। सो असी टू पोर्ट नेटवर्क दे विच जिहड़े उपर वाले पैरामीटर्स आ जेड पैरामीटर वाई पैरामीटर हाइब्रिड पैरामीटर एबीसीडी पैरामीटर उन्होंने असी ओपन सर्किट या शॉर्ट सर्किट कंडीशन लगा के असी मेजर कर सकते हैं क्योंकि उत्थे वोल्टेज दे करंट वेल डिफाइंड है। ठीक है जिथे वी वन आई वन वी टू आई टू जो इनपुट के आउटपुट वोल्टेज वेरीएबल्स ने या करंट वेरीएबल्स ने पर जे आप उस सर्किट में हाई फ्रीकुएंसी से ऑपरेट करिए बट एट हाई फ्रीकुएंसी फिर जी वोल्टेज या करंट वोल्टेज ते करंट ना रह के की बन जाता इलैक्ट्रिक फील्ड या मैगनैटिक फील्ड पर फिर भी जड़ा जी आप सर्किट थ्योरी ज जो आप सर्किट्स या नैटवर्कस में लो फ्रीकुएंसी से डिफाइन किया सूँ पता लगा वोल्टेज के करंट वेल डिफाइंड है जो जिन्या वैल्यू एक्चुअली वो है ही है पर हाई फ्रीकुएंसी की होना जो इक्विवेलेंट सर्किट है ऑफ ए प्योर इंडक्टर ज कपैसिटर ज रजिस्टर वह किदा का बन जाता। देखो आ प्योर इंडक्टर है ये प्योर कपैसिटर है ये प्योर रजिस्टर है पता लग रहा बेटे। हैलो हैलो जी सर हाँ जी हाँ देखो प्योर इंडक्टर पर ये लो फ्रीकुएंसी से तो एज इट इज रहा पर हाई फ्रीकुएंसी से इतने देखो ये कंपोनेंट भी आ गए इदा प्योर कपैसिटर के नाल आ भी कंपोनेंट आ गए इदा प्योर रजिस्टर के नाल ये भी कंपोनेंट आ गए तुसी आ राइट हैंड साइड पर जेडे आ सर्किट देख रहे हैं। ठीक है नहीं ये सानू जो एदा इक्विवेलेंट सर्किट ये बन गया कपैसिटर का इक्विवेलेंट सर्किट ये बन गया रजिस्टर का इक्विवेलेंट सर्किट ये बन गया ये अपनी वैल्यू रखण दे नाल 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 रजिस्टेंस कपैसिटेंस भी आ रही सी अपनी वैल्यू दी ओरिजिन रखण दे नाल नाल इंडक्टेंस ते रजिस्टेंस भी आ रही है रजिस्टेंस अपनी वैल्यू ओरिजिन रखण दे नाल कपैसिटेंस ते इंडक्टेंस भी आ रही यानी हाई फ्रीकुएंसी ते तुसीं नोट करो ये जिहड़े प्योर सर्किट है ये की बन गया रेजोनेंट सर्किट पता लग गया। हैलो हैलो हाँ जी सर हाँ जी सर सो ये रेजोनेंट सर्किट बन गया राइट ओके ठीक है कैपेसिटर एंड रजिस्टर बिकम द शोन तो सीपी जी इतने ओदे विच लिखे ने पैकेज कैपेसिटर है एल एस जिहड़ा सीरीज रजिस्टेंस है आर एस सीरीज रजिस्टेंस सीरीज इंडक्टेंस है सीरीज रजिस्टेंस है। सो असी अगे नोट किया अगे की कहना दस एट हाई फ्रीकुएंसी एंड ऑर्डनरी इंडक्टर कैपेसिटर एंड रजिस्टर कितना बिहेव करता बिहेव आइदर लाइक ए सीरीज रेजोनेंट सर्किट और ए पैरेलल रेजोनेंट सर्किट instead of getting pure inductive capacitive and resistive effect from them matlab high frequency te inductor to pure inductive te capacitor to pure capacitive te resistor to pure resistive effect len di bajaye eh circuit ki ban jande a ja te series resonant circuit ban jande ke ja parallel resonant circuit to fir hun ki gal kariye microwave moreover at microwave frequencies हुण फ्रीकुएंसी बहुत ज़्यादा आ उत्थे कंपोनेंट का साइज होर भी छोटा हो जाना तो फिजिकल लेंथ जिहड़ी आ कंपोनेंट दी या लाइन दी वो कंपेरेबल हो जाती दैन दी वेवलेंथ यानी वेवलेंथ तो भी छोटी हो जाती है। सो दस वोल्टेज एंड करंट आर नॉट वेल डिफाइंड एट ए गिवन पॉइंट जो कही वेवलेंथ के बराबर या वेवलेंथ छोटी सो उन्ने छोटे साइज के जिहड़े कंपोनेंट आ उत्थे वोल्टेज के करंट नूं असीं वेल डिफाइन नहीं कर सकते फिर की करिए उन्हां वास्ते जिहड़े आपां जेड वाई ए बी सी डी ते एच पैरामीटर पढ़े आ इन्हां दी मेजरमेंट डिफिकल्ट है एट माइक्रोवेव फ्रीकुएंसी क्यों ड्यू टू द फॉलोइंग रीजन वह कहड़े आ देखो पहला एट माइक्रोवेव फ्रीकुएंसी इट इज़ डिफिकल्ट टू अचीव ओपन और शॉर्ट सर्किट कंडीशन यस माइक्रोवेव फ्रीकुएंसी ते ओपन ते शॉर्ट सर्किट कंडीशन नू अचीव करना डिफिकल्ट इस कंडीशन दूसरा की आ इट इज डिफिकल्ट टू मेजर टर्मिनल वोल्टेज एंड करंट एट दीज फ्रीकुएंसी हाई फ्रीकुएंसी ते क्योंकि साइज कंपोनेंट का बहुत छोटा हो जाता वोल्ट के करंट वेल डिफाइंड नहीं होंगे इस करके उन्होंने मेजर करना भी डिफिकल्ट है। तीसरा की आ प्रेजेंस ऑफ एक्टिव डिवाइसिस जिमें टनल डायड्स है या पावर ट्रांजिस्टर है ये मेक दी सर्किट
अनस्टेबल एट शॉर्ट एंड ओपन सर्किट कंडीशन। मान लो टनल डायोड जिहड़ा है हाई फ्रीकुएंसी ते ऑपरेट होने वाला या पावर ट्रांजिस्टर जिथों पावर ज़्यादा अवेलेबल मिलती है। ये सर्किट मतलब ये की है इन्हां दी जिहड़ी प्रेजेंस है टनल डायोड की या पावर ट्रांजिस्टर की, ठीक है, इन्हां दी जिहड़ी प्रेजेंस है वो सर्किट नू अनस्टेबल बना दी है। काते जदों असी शॉर्ट या ओपन सर्किट कंडीशन नू इंप्लीमेंट करना, समझ आ गई, तो इस करके ये डिफिकल्ट है। Therefore, microwave networks and microwave junctions are analyzed with a new method of characterization. ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਆ, ਜ਼ੈਡ ਵਾਈ ਏ ਬੀ ਸੀ ਡੀ ਜਾਂ ਐਚ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣੇ, ਫਿਰ ਕਿਹੜੇ ਨਵੇਂ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਜਾਂ ਕਿਹੜੀ ਮੈਥਡ ਨਿਊ ਮੈਥਡ ਆਫ ਕਰੈਕਟਰਾਈਜੇਸ਼ਨ ਲਗਾਉਣੀ ਆ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉੱਪਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਲਿਮਿਟੇਸ਼ਨਸ ਨੂੰ ਓਵਰਕਮ ਕਰ ਸਕੇ ਜਾਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਨੂੰ ਓਵਰਕਮ ਕਰ ਸਕੇ। ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਨਵੀਆਂ ਮੈਥਡ ਆਫ ਕਰੈਕਟਰਾਈਜੇਸ਼ਨ ਨੇ, ਦੀਜ਼ ਆਰ ਕਾਲਡ ਸਕੈਟਰਿੰਗ ਪੈਰਾਮੀਟਰਸ ਔਰ ਐਸ ਪੈਰਾਮੀਟਰਸ ਵਿਚ ਆਰ ਐਨ ਅਲਟਰਨੇਟਿਵ ਟੂ ਜ਼ੈਡ ਵਾਈ ਏ ਬੀ ਸੀ ਡੀ ਐਂਡ ਐਚ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਐਟ ਮਾਈਕਰੋ। ਤੋ ਐਸ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਜਿਹੜੇ ਆ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਇਹ ਯੂਜ਼ ਕਰਨੇ ਆ, ਇਹ ਜਿੱਦਾਂ ਲੋਅ ਫਰੀਕੁਐਂਸੀ 'ਤੇ ਜ਼ੈਡ ਵਾਈ ਏ ਬੀ ਸੀ ਡੀ ਐਚ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਲੱਗਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਸਰਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਦਾ ਅਲਟਰਨੇਟਿਵ ਹਾਈ ਫਰੀਕੁਐਂਸੀ 'ਤੇ ਕੌਣ ਆ, ਐਸ ਪੈਰਾਮੀਟਰ। ਕਲੀਅਰ ਕਲੀਅਰ? ਹਾਂਜੀ ਸਰ, ਹਾਂਜੀ ਸਰ। ਬੋਲੋ ਬੋਲੋ ਬੱਚੇ, ਉਭਾਰਾ ਭਰਿਆ ਕਰੋ, ਹਾਂ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਵਿੱਚ ਵਿੱਚ, ਹਾਂਜੀ ਸਰ, ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਠੀਕ ਨੇ। ਫਿਰ ਸਾਡਾ ਦੇਖੋ ਕਿੰਨਾ ਜ਼ੋਰ ਲੱਗਦਾ, ਮੈਂ ਬਿਨਾਂ ਸਪੀਕਰ ਤੋਂ ਪੜਾਉਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਹੁਣ ਸਕੈਟਰਿੰਗ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਕੀ ਹੈ ਸਕੈਟਰਿੰਗ ਪੈਰਾਮੀਟਰ? ਕੀ ਐਟ ਮਾਈਕਰੋਵੇਵ ਫ੍ਰੀਕੁਐਂਸੀਜ਼ ਵੀ ਆਰ ਟਾਕਿੰਗ ਇਨ ਟਰਮਸ ਆਫ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਮੈਗਨੈਟਿਕ ਫੀਲਡਸ, ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਾਈ ਫ੍ਰੀਕੁਐਂਸੀ ਦੇ ਵੋਲਟ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਫੀਲਡ ਬਣ ਜਾਂਦੀ, ਕਰੰਟ ਮੈਗਨੈਟਿਕ ਫੀਲਡ ਬਣ ਜਾਂਦਾ, ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਬਣਾ ਕੇ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਮੈਗਨੈਟਿਕ ਫੀਲਡਸ ਬਣ ਜਾਂਦਾ। ਈ ਐਮ ਵੇਵਸ ਪ੍ਰੋਪੇਗੇਟ ਵਿਦ ਅਸੋਸੀਏਟਡ ਪਾਵਰਸ ਇਨਸਟੈਡ ਆਫ ਵੋਲਟੇਜ ਐਂਡ ਕਰੰਟ ਐਟ ਲੋਅ ਫ੍ਰੀਕੁਐਂਸੀਜ਼। ਜਿੱਦਾਂ ਵੋਲਟੇਜ ਦੇ ਕਰੰਟ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਲੋਅ ਫ੍ਰੀਕੁਐਂਸੀ 'ਤੇ ਟ੍ਰੀਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਹਾਈ ਫ੍ਰੀਕੁਐਂਸੀ ਦੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਮੈਗਨੈਟਿਕ ਵੇਵਸ ਆ ਉਹ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਪਾਵਰਸ ਨੂੰ ਕੈਰੀ ਕਰਦੀਆਂ, ਮਤਲਬ ਇਹੀ ਵੋਲਟੇਜ ਦੇ ਕਰੰਟ ਹਾਈ ਫ੍ਰੀਕੁਐਂਸੀ 'ਤੇ ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਮੈਗਨੈਟਿਕ ਫੀਲਡ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਤਾਂ ਦੀ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਆਫ ਮਾਈਕਰੋਵੇਵ ਜੰਕਸ਼ਨ ਕੈਨ ਬੀ ਡਿਸਕ੍ਰਾਈਬਡ ਬਾਈ ਸਕੈਟਰਿੰਗ ਪੈਰਾਮੀਟਰਸ ਔਰ ਐਸ ਪੈਰਾਮੀਟਰਸ, ਯੈਸ। ਮਾਈਕਰੋਵੇਵ ਸਿਸਟਮ ਜਾਂ ਮਾਈਕਰੋਵੇਵ ਜੰਕਸ਼ਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਹੈ ਉਹ ਐਸ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਜਾਂ ਸਕੈਟਰਿੰਗ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਡਿਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸਕੈਟਰਿੰਗ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਐਸ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਆਰ ਦੀ, ਇਹ ਕੀ ਨੇ ਅਸਲ 'ਚ, ਇਹ ਹੈ ਕੀ ਨੇ? ਦੀਜ਼ ਆਰ ਰਿਫਲੈਕਸ਼ਨ ਐਂਡ ਟਰਾਂਸਮਿਸ਼ਨ ਕੋਫੀਸ਼ੀਐਂਟਸ ਬਿਟਵੀਨ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਐਂਡ ਰਿਫਲੈਕਟਡ ਮਾਈਕਰੋਵੇਵਸ। ਹੁਣ ਸਮਝ ਆ ਗਈ, ਜਿਹੜਾ ਫੋਰਵਰਡ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜਾਣੀ ਸੋਰਸ ਵੱਲੋਂ ਲੋਡ ਵੱਲ ਨੂੰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਜਾਂ ਫੋਰਵਰਡ ਐਨਰਜੀ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਕੰਪੋਨੈਂਟ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਫੋਰਵਰਡ ਕੰਪੋਨੈਂਟ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਸਮਝ ਆਈਏ? ਜਿਹੜਾ ਰਿਫਲੈਕਟ ਹੋ ਕੇ ਵਾਪਸ ਆ ਗਿਆ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਰਿਫਲੈਕਟਡ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਪੱਲੇ ਪੈ ਗਈ, ਸਕੈਟਰਿੰਗ ਪੈਰਾਮੀਟਰਸ ਔਰ ਐਸ ਪੈਰਾਮੀਟਰਸ ਆਰ ਦੀ ਰਿਫਲੈਕਸ਼ਨ ਐਂਡ ਟਰਾਂਸਮਿਸ਼ਨ ਕੋਫੀਸ਼ੀਐਂਟਸ ਬਿਟਵੀਨ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਐਂਡ ਰਿਫਲੈਕਟਡ ਮਾਈਕਰੋਵੇਵਸ। ਸੋ ਐਸ ਪੈਰਾਮੀਟਰਸ ਡਿਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕੰਪਲੀਟਲੀ ਦੀ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਆਫ ਅ ਡਿਵਾਈਸ ਅੰਡਰ ਲੀਨੀਅਰ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ ਐਟ ਮਾਈਕਰੋਵੇਵ ਫ੍ਰੀਕੁਐਂਸੀ ਰੇਂਜ। ਆਹ ਪੁਆਇੰਟ ਨੋਟ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਐਸ ਪੈਰਾਮੀਟਰਸ ਹੈ ਉਹ ਅਸੀਂ ਕੰਪਲੀ ਐਸ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਕੀ ਕਰਦਾ, ਜਿਹੜੀ ਡਿਵਾਈਸ ਅੰਡਰ ਲੀਨੀਅਰ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਆ ਮਾਈਕਰੋਵੇਵ ਫ੍ਰੀਕੁਐਂਸੀ ਰੇਂਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦੇ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਨੂੰ ਕੰਪਲੀਟਲੀ ਉਹਨੇ ਡਿਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਤੋ ਇਹ ਲੀਨੀਅਰ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਐਂਡ ਮਾਈਕਰੋਵੇਵ ਫ੍ਰੀਕੁਐਂਸੀ ਕੌਣ, ਡਿਵਾਈਸ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਐਨਾਲਿਸਿਸ ਕਰਨੀ ਆ ਉਹਦੇ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਨੂੰ ਸਟੱਡੀ ਕਰਨਾ ਕੰਪਲੀਟਲੀ, ਕਾਹਦੇ ਨਾਲ ਡਿਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨਾ, ਐਸ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਨਾਲ। ਪਰ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਕੀ ਆ, ਅੰਡਰ ਲੀਨੀਅਰ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ ਐਟ ਮਾਈਕਰੋਵੇਵ ਫ੍ਰੀਕੁਐਂਸੀ। ਸੋ ਲੀਨੀਅਰ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਡਿਵਾਈਸਿਸ ਆ ਉਹਦੇ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੰਪਲੀਟਲੀ ਐਸ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਨਾਲ ਡਿਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਬਿਫੋਰ ਡਿਸਕਸਿੰਗ ਦੀ ਮੈਥਮੈਟੀਕਲ ਸਟਰਕਚਰ ਆਫ ਐਸ ਪੈਰਾਮੀਟਰਸ, ਓਕੇ, ਲੈਟ ਅਸ ਫਸਟ ਬਿਕਮ ਫੈਮਿਲੀਅਰ ਵਿਦ ਮਾਈਕਰੋਵੇਵ ਜੰਕਸ਼ਨ। ਐਸ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਦੇ ਮੈਥਮੈਟੀਕਲ ਸਟਰਕਚਰ ਨਾਲ ਡਿਸਕਸ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਮਾਈਕਰੋਵੇਵ ਜੰਕਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਥੋੜ੍ਹਾ ਫੈਮਿਲੀਅਰ ਹੋਈਏ। ਇੱਕ ਫਿਗਰ ਆ ਦਿੱਤੀ ਆ, ਇੱਕ ਏ ਏ ਬੀ ਦੂਜੇ ਪੇਜ 'ਤੇ, ਓਕੇ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਇਹ ਫੋਰ ਪੋਰਟ ਮਾਈਕਰੋਵੇਵ ਜੰਕਸ਼ਨ, ਪਹਿਲੀ ਪੋਰਟ, ਦੂਜੀ ਪੋਰਟ, ਤੀਜੀ ਪੋਰਟ, ਚੌਥੀ ਪੋਰਟ। ਜਿਹੜਾ ਐਰੋ ਇਨਸਾਈਡ ਆ ਉਹ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਆ ਰਿਫਲੈਕਟਡ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਰਿਫਲੈਕਟਡ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਏ ਰਿਫਲੈਕਟਡ, ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਸੋ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਏ ਰਿਫਲੈਕਟਡ, ਪੱਲੇ ਪੈ ਗਈ, ਇਹ ਮਾਈਕਰੋਵੇਵ ਜੰਕਸ਼ਨ ਦੀ ਆ। ਦੇਖੋ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਐਂਡ ਰਿਫਲੈਕਟਡ ਪਾਵਰਸ ਐਟ ਡਿਫਰੈਂਟ ਪੋਰਟਸ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਪਾਵਰ, ਰਿਫਲੈਕਟਡ ਪਾਵਰ, ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ।
ठीक है, पोर्ट वन, पोर्ट टू, पोर्ट थ्री, पोर्ट फोर। चलिए बीच की दिखाया, बीच की दिखाया, लो माइक्रो जंक्शन विद सोर्स फर्स्ट वन यानी पार्ट वन या पी वन एंड लोड्स एट पी टू पी थ्री। ये सोर्स दिखाया, सारे लोड दिखाते, ये माइक्रोवेव सोर्स दिखाया, ये सारे लोड दिखाते, ठीक है। आ माइक्रोवेव जंक्शन, ठीक है, तो तुसी देखो माइक्रोवेव सोर्स तो जिहड़ी पावर प्रोपीगेट की थ्रू जंक्शन दे वो अगे लोड वन गई, पर लोड तो कुछ कंपोनेंट जिहड़ी एनर्जी माइक्रोवेव एनर्जी रिफलैक्ट हो गई। इदां ही लोड थ्री ते पोर्ट थ्री ते आ लोड आ उधर नूं भी माइक्रोवेव जंक्शन के थ्रू सोर्स की एनर्जी अगे गई, पर इतों लोड तो कुछ मिसमैचिंग होने करके एनर्जी वापस आ गई। इदां ही इस एंड दे पता लग गया। हैलो हाँ जी सर। हाँ बच्चो जिथे लो फ्रीकुएंसी टू पोर्ट नेटवर्क है इतने फोर पोर्ट है, कोई नहीं, ठीक है, हो गया बेटे। चलो वेन इनपुट फ्रॉम माइक्रोवेव सोर्स इज अप्लाइड एट पोर्ट वन। हम देखो जो आप माइक्रोवेव सोर्स की इनपुट तो या इनपुट माइक्रोवेव सोर्स तो पोर्ट वन से अपलाई करते हैं कि होंदा, ए पार्ट ऑफ इट कम्स आउट फ्रॉम पोर्ट टू, कुछ पार्ट यदा दो पोर्ट चो बहर आता, कुछ थ्री चो आता, कुछ चार चो आता, एंड रिमेनिंग पार्ट ऑफ द माइक्रोवेव पावर सोर्स मे कम आउट ऑफ पोर्ट वन इटसेल्फ। वन दे विचों भी आता, देखना वन गई उतों, क्यों, ड्यू टू मिसमैच बिटवीन पोर्ट वन एंड माइक्रोवेव जंक्शन। पता लग गया, देखो एनर्जी रिफलैक्ट होकर उदों ही होनी है जो सोर्स से लोड के इंपीडेंस मैच नहीं कर रहे। इतने हम माइक्रोवेव जंक्शन एक किस्म का पोर्ट वन वास्ते वो लोड है, तो इंसीडेंट पावर तो गई गई, रिफलैक्ट होकर भी वापस आई, ठीक है ना। सो हाँ पता लग गया, फॉर एन इनपुट एट पोर्ट वन पोर्ट, तुसी नोट करो ए फॉर एन इनपुट एट पोर्ट वन, एक इनपुट वास्ते वन पोर्ट से साढ़े को चार आउटपुट हो, ठीक है, चार आउटपुट हो गई, यानी एक के अगेंस्ट चार मिलिया, टू ते थ्री ते फोर ते वन दे भी। सिमिलरली अगर असी इफ वी अपलाई इनपुट्स टू ऑल पोर्ट्स साढ़े को सोलह कंबीनेशन हो जाने, ठीक है। सो विच आर रिप्रजेंटेड इन मैट्रिक्स फॉर्म एंड दैट मैट्रिक्स इज नोन एज स्कैटरिंग मैट्रिक्स। मान लो जे चारों पोर्टा दे असीं इनपुट्स देईए तां साडे कोल 16 कॉम्बिनेशन हो गया, ते जे असीं एन पोर्ट होण साडे कोल पोर्ट 1 एन पोर्ट ते साडे कोल एन पोर्ट कॉम्बिनेशन होणगे। हां बच्चो बोलो, ये आले चोट दी क्वेश्चन है, ठीक है। हां जी सर, आ ओ ते चलदे हां। सो दिस डिफरेंस ऑफ दिस मैट्रिक्स ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਕੋ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸਕੈਟਰਿੰਗ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਦੇ ਕੋਫੀਸ਼ੀਐਂਟਸ ਨੇ ਸਕੈਟਰਿੰਗ ਨੇ ਜਸ ਐਸ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਦੇ ਐਲੀਮੈਂਟਸ। ਉਹ ਅੰਕਲ ਜੀ ਫਸਦਾ ਹੈ ਬੱਚੋ, ਦੱਸ ਆਲ ਫਾਰਮ ਪੂਰਾ ਹੈ ਸਾਇਲਾ ਮਾਈਕ ਕੌਣ ਆ ਸਰ? ਹੈ ਸਰ ਸਾਇਲਾ ਮਾਈਕ ਕੌਣ ਆ? ਮੈਂ ਅਗਲੇ ਫਿਗਰ ਤੇ ਦਿਖਾਣਾ, ਦੇਖੋ ਚਲੋ ਐਨੀਵੇ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਦਿਖਾਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ 4 ਪੋਰਟ ਵਾਸਤੇ। आ देखो इदा स्कैटरिंग पैरामीटर मान लो, मैं भी दसदा इहदे विच ए कौन आ बी कौन आ, ए मैट्रिक्स किदा बनिया और इस मैट्रिक्स दे आ जिहड़े विच ने ए उहदे एलीमेंट्स ने, ठीक है नी। आपां फिर मुड़ के पिछे नूं चलदे आ, उत्थे ही घबराउणा नहीं, सौखी आ, कुछ नहीं है, उदां ही लगदा आपां नूं। हुण आपां इत्थे सीगे वी जिन्नियां पोर्टां आ, जे एक पोर्ट आ ते चार आउटपुट मिलदियां, जे चार इनपुट्स आ मतलब एक पोर्ट के एक इनपुट दी तो चार आउटपुट मिल गई, चार पोर्टा से चार इनपुट दी तो 16 कंबीनेशन हो गया। इदा करके वो जो मैट्रिक्स बनना वाले जो एलीमेंट्स है वो इस पैरामीटर्स में पता लग गया, जनू असी स्कैटरिंग कोफिशिएंट भी कहने, और हर कोई पैरामीटर जो करना करैक्टराइज करते हैं। ईच पैरामीटर इज टिपिकली करैक्टराइज इन टर्म्स ऑफ मैगनीच्यूड, मतलब फेज मैगनीच्यूड एंड फेज मैगनीच्यूड जो मतलब स्ट्रेंथ कि डीबी मेजर करते हैं, पावर कि है तो वह फेस की है, यदा मतलब जो भी पैरामीटर असी करैक्ट उस पैर मैट्रिक्स के करैक्टराइज करना वो कद ना करना इन टर्म्स ऑफ मैगनीच्यूड तो फेस पे। तो अक्सर की होंगे वी रैफर ओनली टू द मैगनीच्यूड,
ਸਰ ਮੈਗਨੀਟਿਊਡ ਨੂੰ ਹੀ ਰੈਫਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਬਿਕੋਜ਼ ਮੋਸਟਲੀ ਵੀ ਆਰ ਇੰਟਰਸਟਡ ਓਨਲੀ ਇਨ ਗੇਨ ਔਰ ਲੋਸ ਕਿਉਂਕਿ ਗੇਨ ਅਤੇ ਲੋਸ ਡੀ ਵਿੱਚ ਮੇਜਰ ਹੁੰਦਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਬਹੁਤ ਰੇਅਰ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਫੇਸ ਨੂੰ ਜਿੱਥੇ ਜ਼ਰੂਰਤ ਵੀ ਉੱਥੇ ਕਰ ਵੀ ਦੇਈਦਾ ਐਡੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਸੋ ਸਕੈਟਰਿੰਗ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਇਜ਼ ਅ ਮੈਥਮੈਟੀਕਲ ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਦੈਟ ਕੁਆਂਟੀਫਾਈਜ਼ ਹਾਊ ਮਾਈਕਰੋਵੇਵ ਐਨਰਜੀ ਪ੍ਰੋਪੀਗੇਟਸ ਥਰੂ ਏ ਮਲਟੀਪੋਲ ਨੈਟ ਸਕੈਟਰਿੰਗ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਇੱਕ ਮੈਥਮੈਟੀਕਲ ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਆ ਜਾਂ ਸਟਰਕਚਰ ਆ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕੁਆਂਟੀਫਾਈ ਕਰਦਾ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਮਾਈਕਰੋਵੇਵ ਐਨਰਜੀ ਮਲਟੀਪੋਲ ਨੈਟਵਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਪੀਗੇਟ ਕਰਦਾ ਸੋ ਮਾਈਕਰੋਵੇਵ ਨੈਟਵਰਕਸ ਕੈਨ ਵੀ ਉਹ ਵਨ ਪੋਰਟ ਟੂ ਪੋਰਟ ਥਰੀ ਪੋਰਟ ਐਂਡ ਮੋਸਟ ਕਾਮਨਲੀ ਐਨ ਪੋਰਟ ਨੈਟਵਰਕ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਬਈ ਅੱਗੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਡਿਫਾਈਨ ਕਰਨਾ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਬਿਟਵੀਨ ਸਕੈਟਰਿੰਗ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਸਕੈਟਰਿੰਗ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਜਿਹੜਾ ਬਣਿਆ ਉਹਦਾ ਇਨਪੁੱਟ ਅਤੇ ਆਊਟਪੁੱਟ ਪਾਵਰਸ ਦੇ ਨਾਲ ਐਟ ਡਿਫਰੈਂਟ ਪੋਰਟਸ 'ਤੇ ਕੀ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਸਕੈਟਰਿੰਗ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਐਲੀਮੈਂਟਸ ਆ ਉਹਦਾ ਇਨਪੁੱਟ ਜਿਹਨੂੰ ਅਤੇ ਆਊਟਪੁੱਟ ਪਾਵਰਸ ਡਿਫਰੈਂਟ ਪੋਰਟਸ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਵੇਲੇਬਲ ਨੇ ਉਹਦਾ ਉਹਨਾਂ ਐਲੀਮੈਂਟਸ ਨਾਲ ਕੀ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਆ ਆਪਾਂ ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਮੰਨ ਲਓ ਕਹਿੰਦਾ ਕੰਸੀਡਰ ਏ ਜੰਕਸ਼ਨ ਆਫ ਐਨ ਨੰਬਰ ਆਫ ਟਰਾਂਸਮਿਸ਼ਨ ਲਾਈਨਸ ਠੀਕ ਹੈ ਜਿੱਦਾਂ ਫਸਟ ਲਾਈਨ ਹੈ ਸੈਕਿੰਡ ਲਾਈਨ ਹੈ ਐਨਥ ਲਾਈਨ ਹੈ ਕੋਈ ਇੱਕ ਜੰਕਸ਼ਨ ਲੈ ਲਿਆ ਮਾਈਕਰੋਵੇਵ ਜੰਕਸ਼ਨ ਲੈ ਲਿਆ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਐਨ ਨੰਬਰ ਆਫ ਟਰਾਂਸਮਿਸ਼ਨ ਲਾਈਨ ਹੈ ਫਸਟ ਲਾਈਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਐਨਥ ਤੱਕ ਔਰ ਇੱਥੇ ਵੇਅਰ ਆਈਥ ਲਾਈਨ ਇਜ਼ ਟਰਮੀਨੇਟਡ ਇਨ ਏ ਸੋਰਸ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਆਹ ਇੱਕ ਆਈਥ ਲਾਈਨ ਆ ਜਿੱਦਾਂ ਆ ਉਹ ਮਾਈਕਰੋਵੇਵ ਸੋਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟਰਮੀਨੇਟਡ ਆ ਇੱਥੇ ਆਈ ਜਿਹੜੀ ਆ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦੀ ਉਹ ਵਨ ਤੋਂ ਐਨ ਤੱਕ ਵੇਰੀ ਕਰਦੀ ਉਹਦੀ ਵੈਲਿਊ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੇ ਏ ਵਨ ਏ ਟੂ ਐਂਡ ਸੋ ਔਨ ਏ ਐਨ ਇਹ ਕੀ ਨੇ ਇਹ ਐਂਪਲੀਚਿਊਡਸ ਹੈਗੇ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਵੇਵਸ ਦੇ ਓਡ ਵਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਐਨ ਤੱਕ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਐਟ ਪੋਡ ਵਨ ਟੂ ਐਂਡ ਐਨਥ ਤੱਕ ਐਂਡ ਕੋਰਸਪੋਂਡਿੰਗਲੀ ਜਿਹੜੇ ਬੀ ਵਨ ਬੀ ਟੂ ਬੀ ਐਨ ਆ ਉਹ ਰਿਫਲੈਕਟਡ ਵੇਵ ਦੇ ਐਂਪਲੀਚਿਊਡਸ ਨੇ ਹੁਣ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਹੈਲੋ ਹੈਲੋ ਹਾਂਜੀ ਸਰ ਸੋ ਹਾਂਜੀ ਸਰ ਏ ਟੂ ਐਂਡ ਸੋ ਔਨ ਏ ਐਨ ਤੱਕ ਇਹ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਵੇਵ ਦੇ ਐਂਪਲੀਚਿਊਡਸ ਨੇ ਪੋਡ ਵਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਐਨ ਤੱਕ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਪੋਡ ਵਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਐਨ ਤੱਕ ਜਿਹੜੇ ਬੀ ਵਨ ਬੀ ਟੂ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹ ਹੈਗੇ ਨੇ ਰਿਫਲੈਕਟਡ ਵੇਵ ਦੇ ਐਂਪਲੀਚਿਊਡਸ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਆਪਾਂ ਕੇਸ ਸਟੱਡੀ ਕਰਨੀ ਇੱਥੇ ਕੇਸ ਵਨ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਆ ਅਤੇ ਆਹ ਦੇਖੋ ਅੱਗੇ ਕੇਸ ਟੂ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਕੇਸ ਵਨ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੌਖਾ ਸੌਖਾ ਕੇਸ ਵਨ ਦੀ ਸਟੱਡੀ ਕੀ ਆ ਪਹਿਲਾਂ ਮਾੜੀ ਜਿਹੀ ਡਾਇਗਰਾਮ ਨੂੰ ਦੇਖ ਲਓ ਆ ਡਾਇਗਰਾਮ ਦੇਖ ਲਈ ਹੈਲੋ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹਾਂਜੀ ਸਰ ਉਹ ਬੱਚੋ ਹਾਂਜੀ ਬੋਲੋ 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 ਹਾਂਜੀ ਸਰ ਹਾਂ ਇਸ ਡਾਇਗ੍ਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਸ ਐਂਡ ਦੇ ਮਾਈਕਰੋਵੇਵ ਸੋਰਸ ਹੈ ਏ ਵਾਲਾ ਏ ਵਨ ਏ ਟੂ ਐਂਡ ਸੋ ਔਨ ਏ ਐਨ ਤੱਕ ਇਹ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਕੰਪੋਨੈਂਟਸ ਨੇ ਬੀ ਵਨ ਬੀ ਟੂ ਐਂਡ ਸੋ ਔਨ ਬੀ ਐਨ ਇਹ ਰਿਫਲੈਕਟਡ ਕੰਪੋਨੈਂਟਸ ਨੇ ਇਹ ਏ ਆਈ ਤੇ ਆਈ ਜਿਹੜੀ ਵਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਐਨ ਤੱਕ ਵੇਰੀ ਕਰਦੀ ਆ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਬੀ ਲਈ ਵੀ ਆਈ ਜਿਹੜੀ ਆ ਇਹ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਕੰਪੋਨੈਂਟ ਲਈ ਇਹ ਰਿਫਲੈਕਟਡ ਕੰਪੋਨੈਂਟ ਤੁਸੀਂ ਨੋਟ ਕਰੋ ਫਸਟ ਲਾਈਨ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਬਾਕੀ ਸਾਰੀਆਂ ਲਾਈਨਾਂ ਉਹਦਾ ਐਂਡ ਕਾਹਦੇ ਵਿੱਚ ਟਰਮੀਨੇਟ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਜਿਹੜੀ ਲੋਡ ਇੰਪੀਡੈਂਸ ਆ ਉਹ ਕਾਹਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੈ ਜ਼ੈਡ ਨੋਟ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ੈਡ ਨੋਟ ਆ ਉਹ ਕਰੈਕਟਰਿਸਟਿਕ ਇੰਪੀਡੈਂਸ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਫਸਟ ਲਾਈਨ 'ਤੇ ਲੋਡ ਮੈਚ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਇਟ ਮੀਨਸ ਜੇ ਨਹੀਂ ਮੈਚ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੋਂ ਕੁਛ ਐਨਰਜੀ ਆ ਉਹ ਵਾਪਸ ਆਏਗੀ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਰਿਫਲੈਕਟਡ ਕੰਪੋਨੈਂਟ ਉੱਥੇ ਜ਼ੀਰੋ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਬੀ ਵਨ ਇੱਥੇ ਜ਼ੀਰੋ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਕੇਸਾਂ 'ਚ ਕੀ ਆ ਸੈਕਿੰਡ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਅੰਤ ਤੱਕ ਜਿਹੜਾ ਲੋਡ ਆ ਉਹ ਕਰੈਕਟਰਿਸਟਿਕ ਇੰਪੀਡੈਂਸ ਨਾਲ ਮੈਚ ਆ ਸਾਰੀ ਐਨਰਜੀ ਇੱਧਰੋਂ ਇੱਧਰ ਅਬਜ਼ੋਰਬ ਹੋ ਗਈ ਨਥਿੰਗ ਵਿਲ ਬੀ ਰਿਫਲੈਕਟਡ ਬੈਕ ਇਸ ਕਰਕੇ ਬੀ ਟੂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਬੀ ਐਨ ਤੱਕ ਸਾਰੇ ਕੰਪੋਨੈਂਟ ਜ਼ੀਰੋ ਕਲੀਅਰ ਕਲੀਅਰ ਹਾਂਜੀ ਸਰ ਹਾਂ ਕਲੀਅਰ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਡਾਇਗ੍ਰਾਮ ਹੋਰ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕੇਸ ਟੂ ਵਾਲੀ ਇੱਥੇ ਦੇਖੋ ਇੱਥੇ ਇੱਥੇ ਕੀ ਆ ਤੁਸੀਂ ਨੋਟ ਕਰੋ ਸੇਮ ਉਹੀ ਡਾਇਗ੍ਰਾਮ ਹੈ ਏ ਵਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਵਨ ਐਨ ਤੱਕ ਏ ਐਨ ਤੱਕ ਇਹ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਐਨਰਜੀ ਆ
बी वन तो लैके बी एन तक रिफ्लैक्ट एनर्जी है। लोड दे देखो कंडीशन कितना दी है, लोड दे ZL ते Z नॉट इज नॉट इक्वल टू, यानी ये मतलब कंडीशन मैच नहीं कर रही। इट मीन जिन्हें रिफ्लैक्टेड कंपोनेंट वो सारे एग्जिस्ट करेंगे, एनर्जी ने रिफ्लैक्ट होना ही होना। क्लियर? हाँ जी सर। हाँ क्लियर जी सर। ये दो डायग्राम हो गई हैं। हुण आपां पहले केस ते दोबारा फिर चलते हैं। आ देख ठीक है, पहले केस सानू पता सी, पहले केस दे विच ए जीरो आ, नहीं जी सॉरी इज नॉट इक्वल जीरो। यदा मतलब जी फस्ट लाइन है वो देखो, फस्ट लाइन जी यदा मतलब उतो कुछ सिग्नल वापस आ जाएगा, पर सैकंड तो लैके एंथ तक जोड़ा आ वो जेड जेड नॉट टर्मीनेट। जेड नॉट की करैक्टरिस्टिक इंपेडेंस मीनस इन कहते करैक्ट टर्मीनेशन, नथिंग विल बी रिफ्लैक्टड बैक, एवरीथिंग विल बी अबजॉर्ब। इस करके रिफ्लैक्टड कंपोनेंट इस केस के जीरो आ, पर फस्ट केस के एग्जिस्ट करता। इट मीनस इंसीडेंट तो सारे एग्जिस्ट करनगे ठीक है। जी इंसीडेंट पावर है वो अपने आप को स्प्लिट कर लेंदी है एन माइनस वन नंबर ऑफ लाइनस के वन तो लैके एन तक ठीक है। और इतने पहला जो इंसीडेंट कंपोनेंट है यदि जी एनर्जी है ए दिस इज नॉट टर्मीनेटर इन जेड नॉट, मतलब ये टर्मीनेशन जेड नॉट ना नहीं हैगी, जहाँ ये कही मिसमैचिंग है। तो ड्यू टू दिस देयर विल बी ए रिफ्लैक्टेड कंपोनेंट। बेटे सुनील सुनील थले वाला ऑफिस उन्होंने बुलाना ठीक है। तो बी वन वापस आ जाएगा, समझ आ गई, बी वन वापस आ जाएगा। क्यों? क्योंकि जंक्शन दे मिसमैच है, जंक्शन दे की है मिसमैच, इस करके बी वन तो एग्जिस्ट करू ठीक है। पर बी वन एनर्जी कहदी आ जिहड़ी एनर्जी लोड एंड तो वापस होके आई आ, वह है बेसिकली कहदी आ, हैगी तो ए वन दी है ना, जिहड़ी एनर्जी इंसीडेंट हुई सी उहदा ही कुछ पार्ट रिफ्लैक्ट होके आया ना, पता लग गया। हेलो हेलो। हाँ जी सर। हाँ तो बी वन की आ, बी वन की आ असल च ए वन का रिफ्लैक्शन है। अब समझ आ गई, बी वन इज नथिंग, इट इज अ रिफ्लैक्शन कोफिशियंट ऑफ ए वन। तो वो रिफ्लैक्शन जी इदा असं लिख देंगे इदा एस आई वन, पता लगा, यानी आईथ कंपोनेंट का फस्ट, पता लग गया आईथ लाइन का फस्ट, यानी रिफ्लैक्शन कंपोनेंट ऑफ फस्ट लाइन बी वन, रिफ्लैक्टड पावर फ्रॉम फस्ट लाइन, इंसीडेंट पावर ऑफ फस्ट लाइन, आई जी सोर्स कनैक्टड एट आईथ लाइन ठीक है। आई इज ए सोर्स कनैक्टड एट द आईथ लाइन ठीक है। तो जी आपकेशन 4.1 पिछे बनाई है वह की रिप्रजेंट करती है, कंट्री रिप्रजेंट द कंट्रीब्यूशन ऑफ द आउटवर्ड वेव ट्रैवलिंग इन द आईथ लाइन। आ देखो ना हुण जी बी है, बी की रिफ्लैक्टड कंपोनेंट है, तो ये किहदे करके आ रिफ्लैक्टड कंपोनेंट कि ए का ही, तो जे इधर वन है तो उधर ए वन है, पर बी टू बी थ्री एंड बी एन ओ जीरो आ क्योंकि उत्थे इंपीडेंस मैच कर रही है, कारण क्योंकि करैक्ट टर्मीनेशन है, हेंस नथिंग विल बी रिफ्लैक्टड बैक। इस करके ठीक नहीं, बी वन नूं छड्ड के बाकी सारे कंपोनेंट की होणगे जीरो, समझ आ गई ठीक है। केस टू दे विच हाँ, केस टू दे विच बी वन तो लैके बी एन तक सारे कंपोनेंट एग्जिस्ट करन क्योंकि लोड मिसमैच नहीं है। इहदा मतलब सारे ही कंपोनेंट जिहड़े आई ते वन तो लैके एन तक आ वो सारे, कोई ए वन का कोई ए टू का कोई ए एन का, सारे की रिफ्लैक्शन होएगी। क्लीयर है ना? हेलो। हाँ जी सर। सब की रिफ्लैक्शन होएगी। हुण आई जी वन तो लैके एन तक वेरी कर दिया, वो देखो मैं इनू इदा लिख दिना इदा, हुण उपर तो थले वाली लाइन देखो आई वन तो लैके एन तक, आई वन तो लैके एन तक वेरी कर दिया, तो बी वन तो बी टू इदा जी एस आई वन आते आई वन तो एन आ, आई वन लास्ट में की है वन ही रहना, आई वन तो एन वेरी कर गया। देख लो ए वन पहला कंपोनेंट, ए टू सैकंड, ए थ्री थर्ड ठीक हो, क्योंकि मतलब बी बी वन का जी रिफ्लैक्शन है वो देखो ए आएगी पल पै गई इदा आएगी, सो बी टू की रिफ्लैक्शन इदा, बी एन की रिफ्लैक्शन इदा। सो गल हो गई क्लीयर, इतने जी बी वन आ
ये जड़ी आउटपुट है इट्स नॉट बिकॉज ऑफ ओनली ए वन इट्स और हम ये बाकी कंपोनेंट फर्स्ट लाइन सैकंड रो फर्स्ट मतलब सैकंड कॉलम फर्स्ट रो थर्ड कॉलम फर्स्ट रो एंथ कॉलम समझ आ गई तो उदे विच भी उदी एनर्जी छुपी है इस करके वो सारे कंपोनेंट्स जी रिफ्लैक्ट एनर्जी एडअप होकर तो बी वन बनेगा इदा ही बी टू भी इदा बनेगा ठीक है इदा ही बी एन इदा बनेगा हम इन आप जनरल फॉर्म च लिखते हैं वो जो उपर स्कैटरिंग मैट्रिक्स है क्योंकि बी वन तो लैके बी एन तक तो यह कॉलम मैट्रिक्स आ बन गया एक किस चीज़ के कोरसपोंडिंग है रिफ्लैक्टड वेव्स है जिन्हें आउटपुट पावर बनती है किस्म की असल च रिफ्लैक्शन करके आउटपुट पावर बन गई तो जोड़ा एस वन तो लैके एस एन एन तक आ देखो इदा ये की है ये स्कैटरिंग कॉलम स्कैटरिंग कॉलम मैट्रिक्स है जिहदा ऑर्डर की है एन बाई एन आ और इधरले पासे आ देखो एस एंड ए वन तो लैके ए एन तक ए वन तो लैके एन तक ये जो कॉलम मैट्रिक्स है एक किस चीज़ का कोरसपोंडिंग है इंसीडेंट वेव्स से इंसीडेंट वेव्स कितों निकल दी इनपुट पावर दी पता लग गया हाँ जी सर ठीक नहीं ए जो इनपुट रिप्रजेंट करता इनपुट टू पर्टिकुलर पोर्ट्स बी जी रिप्रजेंट करती है आउटपुट फ्रॉम वेरियस पोर्ट्स बी ठीक है तो एस आई जे की आई थ्रो जेत कॉलम वन आई थ्रो जेत कॉलम आई थ्रो जेत कॉलम ए जिदा एस आई जे असं इदा रिप्रजेंट कर देना है इदा फस्ट रो सैकंड कॉलम ठीक है कोरसपोंडिंग स्कैटर कोएफिशिएंट इन्हों असं ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट कहने समझ आई हाँ जी हाँ जी सर एस वन टू वो ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट ऑफ पोर्ट टू फॉर पोर्ट वन हैगा ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट पोर्ट टू का पर कहदे लई पोर्ट वन वास्ते इदा लिखना इन इदा कहना पर जे दोनों ही एस उपर एस आई जे सी थले एस आई आई है तो जे इदा हो फिर की होना फिर की होना ठीक है नहीं फिर आई आई वी वन तो अगली आई वी वन दोनों सेम हो जाने ना आ डायगनल मैट्रिक्स है वन वन तो लैके एस एन एन एक किस चीज़ के कोरसपोंडिंग है उपर ट्रांसमिशन सी ये रिफ्लैक्शन कोएफिशिएंट गल पले पई सो मतलब इंडिकेशन ऑफ हाउ मच पावर इज रिफ्लैक्टड बैक फ्रॉम द जंक्शन इन टू द आई पोर्ट ठीक है नहीं जो कंपोनेंट है किस चीज़ की इंडीकेशन करता आ रिफ्लैक्शन कोएफिशिएंट ठीक है भी किन्नी पावर आईथ जंक्शन की आईथ पोर्ट के जंक्शन तो वापस आई कदों वेन द इनपुट पावर इज अपलाइड एट द आईथ पोर्ट इट सेल्फ जदों उस आईथ आएगा ना पहला जदों असी उस आईथ की इनपुट पोर्ट पर असी पावर दिती किन्नी पावर वो आईथ पोर्ट आउटपुट तो जंक्शन तो वापस आई फॉर एग्जाम्पल एस वन वन इज कॉल्ड रिफ्लैक्शन कोएफिशिएंट ऑफ पोर्ट वन वैन इनपुट इज फेड टू द सेम पोर्ट वन भी जो इन वन दी उत ही वन सू मिल गया रिफ्लैक्शन की फॉर्म पता लग गया हेलो हाँ बच्चो हाँ जी हाँ जी सर हाँ ठीक है प्रॉपर्टीज के ने एस पैरामीट्रिक्स दी एस मैट्रिक्स दी फॉलोइंग प्रॉपर्टी है जोड़ा स्केयर मैट्रिक्स है वह ऑर्डर एन बाई एन हों जिथे एन की है नंबर ऑफ पोर्ट्स सिमिट्रिक मैट्रिक्स यानी आई जे तो जे आई बराबर है इतने आई जे के बराबर होनी है आई फॉर लॉसलैस की होना नैटवर्क लॉसलैस नैटवर्क वास्ते ये जरा यूनिटरी मैट्रिक्स है यूनिटरी की मैट्रिक्स मतलब पहला मैट्रिक्स तो मल्टीप्लाई करके नाल उदा कंपलैक्स कंजुगेट हर एक एलीमेंट का समझ आ गई जो स्टेरिक बनाया ना इसके उपर वो पहले मैट्रिक्स के हर एक कंपोनेंट का कंपलैक्स कंजुगेट है और इन दोनों का प्रोडक्ट के बराबर है आइडेंटिटी दे आई दे समझ आ गई इनू असं यूनिटरी मैक्स भी कहने आइडेंटिटी मैट्रिक्स भी कहने जिहदा ऑर्डर सेम होंगे के बराबर पहले वाले के प्रोडक्ट के बराबर यानी आई का जो मैट्रिक्स ऑर्डर होएगा आइडेंटिटी मैट्रिक्स ऑर्डर होएगा वो सेम होएगा क्योंकि उधर एस इन टू एस स्टैरिक यानी पहला दूसरा की बोलते स्कैटरिक पैरामीटर्स वाला नैटवर्क आई एम ईन स्कैटरिंग एलीमेंट्स जो उस मैरामिट वो ने नाल कंपलैक्स कंजुगेट उन्होंने दोनों की मल्टीप्लीकेशन के बराबर है यूनिटरी मैट्रिक्स या आइडेंटिटी मैट्रिक्स के बराबर जिहदा ऑर्डर भी उन्होंने दोनों के बराबर सो प्रोडक्ट ऑफ एनी कॉलम ऑफ द एस मैट्रिक्स विद द कंपलैक्स कंजुगेट ऑफ एनी अदर कॉलम इज जीरो क्या हुआ
ये भी पॉइंट नोट करना, प्रोडक्ट ऑफ एनी कॉलम ऑफ एस मैट्रिक्स विद कॉम्प्लेक्स कंजुगेट ऑफ एनी अदर कॉलम इज जीरो, ये पॉइंट नोट करना, ठीक है। सो आज लिए इतना काफी है मेरे ख्याल ना। हेलो जी सर। हाँ सो आई एम गोइंग टू स्टॉप नाउ, मैं मेंटेक रह गया, ठीक नहीं ये स्क्रीनशॉट ले दूं, ले लेगा नहीं? हाँ जी सर स्क्रीनशॉट ले लिया। ओके चलो कल मिल दिया अपन दोबारा। ओके सर जी। ओके सर।